नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको इस स्मार्ट कार रिव्यू में। मैं हूं सौरभ, जहां आज के हम इस वीडियो में देखने वाले हैं टाटा मोटर्स की सबसे बेस्ट एसयूवी टाटा हैरियर की डिलीवरी। जी हाँ दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहना ताकि आपसे टाटा हैरियर की डिलीवरी आपसे मिस ना हो और आपको कोई भी स्मार्ट कार की रिव्यू चाहिए तो सब्सक्राइब जरूर करें।